हेलो फ्रेंड, मेरा नाम संजोग है और आप देख रहे हैं सपने करंट अफेयर। ओके, तो आज हम एसएससी CHSL 10+2 का एग्जाम देखने वाले, जो कि 18 मार्च थर्ड शिफ्ट में आपको पूछा गया था। हम इसके कुछ मैथ्स के क्वेश्चन देखने वाले हैं और सेकंड शिफ्ट का भी वीडियो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, और फर्स्ट शिफ्ट का भी। तो स्टार्ट करें। ओके, आपका क्वेश्चन नंबर 1 दिया गया था, ए किसी काम को 15 दिन में कर सकता है, बी उसी काम को 10 दिन में कर सकता है। तो इनका एलसीएम क्या हो गया? 30। ओके, तो इसका मतलब क्या हुआ? ये कितना रुपए कमाता होगा? 2 रुपये। और बी कितना कमाता है एक दिन में? 3 रुपये। तो दोनों मिलके कितना कमा लेते हैं? 5 रुपीज़। ओके, तो ए और बी मिलकर 3 दिन काम करते हैं। नेक्स्ट कंडीशन ये दी है, तो ये लोग ए और बी कितने मिलकर कमाते हैं? 5। तो इसका मतलब क्या होगा? ये 15 रुपीज़ कमाते होंगे। तो टोटल वर्क कितना था? 60। आपने काम कितना कर दिए? सॉरी 30 था। टोटल वर्क कितना था? 30। आपने काम कितना कर दिया? दोनों मिलकर काम कितना कर दिए? 15। तो 15 बच गया। ओके, 15 वर्क बच गया। फिर ए काम छोड़ देता है। ओके, और बी रिमेनिंग वर्क कितने दिन में कंप्लीट करेगा, आपको ये कहा गया है। ओके, तो आप 15 वर्क बचा है, कौन करेगा? बी करेगा। तो बी कितने दिन में करता है? 3 रुपये पर डे। तो इसका आंसर क्या गया? 5 डेज। ओके, इतना क्लियर हुआ। चलो सेकेंड क्वेश्चन पे चले। क्वेश्चन नंबर 2, आपको साइन थीटा की वैल्यू दी है 0.96। देखो, मैं क्या इसको ऐसा लिख सकता हूँ 96/100। ओके, ये क्या है? 4 से कट रहा है, 4 2 टाइम, ये 24 आ गया और ये आ गया 25। ओके, तो क्या है ट्रिपलेट? मैंने लास्ट वीडियो में आपको बता दिया था, ट्रिपलेट के ऊपर काफ़ी क्वेश्चन बन रहे हैं। ये क्या हुआ? 25। इसका अगर ये थीटा है तो ये क्या हो जाएगा? 24 और ये हो जाएगा 7। कॉट क्या होता है? एडजेसेंट अपॉन अपोजिट। तो आपका आंसर क्या हुआ? 7/24। इतना क्लियर हुआ। ये कॉट की वैल्यू निकल गई। ओके, चलो सेम क्वेश्चन दिया गया, क्वेश्चन नंबर 3। सिंपल सा, थीटा की वैल्यू पूछेंगे। थीटा की वैल्यू क्या है? मैंने 10 बार बताया है, 60 डिग्री। आपको 10 बार बताया कि मैंने कि ये डायग्राम आप याद कर लीजिए। ये थीटा 60 डिग्री रहा तो यहाँ पे क्या होता है? √3, यहाँ पे 1 और यहाँ पे 2 और यहाँ पे 30। ओके, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई? 60 डिग्री। क्वेश्चन नंबर 4, कॉस थीटा की वैल्यू दी है आपको 3/5। फिर से लग दीजिए यहाँ पे, क्या ये भी ट्रिपलेट ही है? अगर ये थीटा है, कॉस क्या होता है? ये 3 एडजेसेंट, तो ये 3 हो गया, ये 5 हो गया, तो ये क्या हो जाएगा? 4 हो जाएगा। आपको पूछा क्या गया है? साइन थीटा की वैल्यू। साइन थीटा माइनस साइन थीटा 4। ओके, देखो मैं यहाँ से साइन थीटा निकाल लूँ तो ये साइन थीटा की वैल्यू क्या हो जाएंगी? 4/5। 4/5। चलो मैं कॉमन ले लेता 1। साइन थीटा मैंने कॉमन ले लिया, माइनस ये क्या होगा? 4 का क्यूब और 5 का क्यूब। तो 4/5 ये कितना हो गया? 1 माइनस 64/125। ओके, आप सॉल्व कर लीजिए। ओके, आसान हो गया अभी। चलो नेक्स्ट पे चले। क्वेश्चन नंबर 5, पहले 25%, 10% और 15%। आपको इक्विवेलेंट डिस्काउंट पूछा गया था ऐसे क्वेश्चन में। तो मान लीजिए आपका होता 100 रुपये, तो इसका 25% कितना? 25% कितना? तो चलो पहले 25% डिस्काउंट मिलेगा आपको, तो ये हो जाएगा 75। फिर 10% डिस्काउंट मिलेगा तो ये हो जाएगा 7.5। ओके, तो इनका सब्ट्रैक्शन कितना हो गया? 67.5। और इसके बाद 15% डिस्काउंट मिलेगा आपको, जो कि होता है 10.125। ओके, तो इनको इसका सब्ट्रैक्शन कितना हो रहा है? 56.875। इन दोनों का डिफरेंस कितना हुआ? कितना डिस्काउंट मिल रहा है आपको? 43.125। तो आपका आंसर क्या हुआ? 43.125। 100 रुपये की चीज़ आपने बेची इतने में, तो आपके पैसे कितने बचे? 43.125। ओके, चलो क्वेश्चन नंबर 6 पे चले। क्वेश्चन नंबर 6, 3 नंबर दिए गए थे, कहा गया था सी, तीसरे को मान लो 100, तो ये क्या हो जाएगा? 25% अधिक है बोले, तो ये 25। तो ये कितना हो गया? 160। और सिंपल से आपको A/B का रेशो पूछा गया है, तो ये 125:160। ओके, मैं 5 से इसको काटूंगा तो यहाँ पे 25 आ जाएगा और ये आ जाएगा 32। ओके, तो आपका आंसर क्या हो गया? 25:32। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम, कीप स्टडी।